अरे क्या हो रहा है ये? पानी वाले नल से गैस निकल रहा है और गैस वाले चूल्हे से पानी निकल रहा है। जल्दी से बंद कर, नहीं तो हमारा होटल स्विमिंग पूल बन जाएगा। दिखा, गैस नल से निकल रही है। ये तेरे उस अनाड़ी प्लम्बर के काम है ना? साले ने गैस और पानी की पाइपलाइन आपस में बदल दी। कहाँ है वो साला? वो सामने वाले बेसन पे काम कर रहा है। इसकी तो साला खबीस। साले किसने बनाया तुझे प्लम्बर? गैस वाले चूल्हे में से पानी निकल रहा है, पानी वाले नल में से गैस निकल रही है। ये मेरा होटल है या जादू नगरी है? क्या हो गया भाई साहब, नाराज क्यों होते हो? दरअसल बात ये है कि पानी वाला पैप और गैस वाला पैप एक जैसा होता है। ऊंच नीच होगी अभी बना देता हूँ मैं। उस्ताद, किचन वाली टूटी में से लाल मिर्चें निकल रही हैं। साथ खड़ा हो उसके, अब पता नहीं कौन सा नया पंगा डाल देगा। काम में ठीक ठीक काम कर ले, अब कोई गड़बड़ मत कर देना। उस्ताद बहुत तपा हुआ है। टेंशन नोट। सारे काम पुट्ठे कर दिए। कहाँ से पकड़ के लाया ये मनहूस प्लम्बर? अरे उस्ताद, अड्डे से पकड़ के लाया हूँ। इसने मुझे कहा था या तो 5,000 मजदूरी देना या अच्छा खाना खिला देना, और हमारा तो अपना होटल है, इसको सिर्फ खाना खिला के टाल देंगे और 5,000 की बचत। हाँ भैया, हमारी तो यही मजदूरी है, या तो 5,000 या फिर VIP सा खाना। कुछ चिकन कढ़ाई, कुछ चिकन बिरयानी। काम तेरे खिचड़ी खाने वाले हैं। नल ठीक हो गया है? हाँ बिल्कुल ठीक हो गया है, जाके चेक कर। चूल्हा ठीक कर। अभी करता हूँ। नल ठीक हो गया। तो क्या करूं, नाचूं? पहले भी तो ठीक ही था ये। अरे उस्ताद, क्यों इतना भड़क रहा है? अगर कोई और प्लम्बर आता तो 5,000 मजदूरी लेकर जाता, और इसको तो हम अपने होटल की बिरयानी और चिकन कढ़ाई खिला के टाल देंगे। होगी ना 5,000 की और ये बचत। तो सारे काम उल्टे सीधे कर रहे हैं वो। अरे उस्ताद, तो टेंशन न ले, नल ठीक हो गया ना, बाकी भी सब ठीक हो जाएगा। उस्ताद जल्दी उधर आ, तंदूर पे रश लगा हुआ है। मैं कस्टमर देखता हूँ, तू उस भैंसे के साथ खड़ा होकर चूल्हा ठीक करा। ये देख उस्ताद, रश लगा हुआ है। सबको रोटी सालन और बिरयानी चाहिए। अच्छा तू जल्दी से रोटियां लगा। भाइयों मैं अभी तुम सबका सालन वगैरह पैक करता हूँ। बराबर चेक कर ले, गैस आ रही है। हाँ ठीक है। अब VIP सा खाना खिला दे, बहुत भूख लगी हुई है। तू वहाँ बैठ, मैं तेरे लिए खाना लेके आता हूँ। ठीक है। ले भैया तेरा सालन। वाह यार, आज तो खूब रश लगा है। उस्ताद, उस प्लम्बर ने सारा कुछ ठीक कर दिया। अब जल्दी से उसके लिए बिरयानी और चिकन कढ़ाई लगा दो। बिरयानी कढ़ाई सारा कुछ खत्म हो चुका है पुत्र। यही दाल पड़ी है, और अब तो मटेरियल भी नहीं पड़ा कि और बना के खिला देंगे उसे। अरे क्या बात कर रहा है उस्ताद, अगर उसको खाना नहीं खिलाया तो 5,000 रुपया देना पड़ जाएगा। नहीं देना पड़ेगा, मेरे पास एक प्लान है। कौन सा? मैं जाके उस प्लम्बर के साथ बैठता हूँ, तू यहाँ खड़ा होकर एक पतीला जमीन पे गिरा देना। हाँ। जैसे ही पतीला गिरने की आवाज आएगी, मैं पूछूंगा क्या हुआ, तू कहना उस्ताद चिकन कढ़ाई गिर गई। फिर मैं आवाज दूंगा चलो वो बिरयानी ले आ। फिर तू दूसरा पतीला गिरा देना। पतीले का शोर सुन के मैं बोलूंगा क्या हुआ, तू बोलना उस्ताद बिरयानी भी गिर गई। फिर मैं बोलूंगा अच्छा कोई बात नहीं, वही दाल ले आ। दाल खिला के टाल देंगे। मैं जा रहा हूँ अब। मैं तो ऐसे ही गुस्सा हो गया था आपके ऊपर। काफी मेहनती आदमी है आप। ए भाई के लिए खाना ले आओ VIP सा। अभी सारा कुछ आ जाता है। क्या गिरा? अरे उस्ताद, वही दाल ही गिर गई है। अब तो 5,000 ही देना पड़ेगा।